और वो मेरी शेरू, तू तो बहुत काम का निकला बे। अरे मालिक यार, मेरे को भी भूख लग गया। क्या अकेले अकेले खा रहे हो? मेरे को भी कुछ खाने को दो। अच्छा तुझे भूख लगी है, चल मैं रुक कुछ खाने को लाता हूँ। अरे मालिक जल्दी से दो ना, बहुत भूख लगी है। अबे ये क्या बदतमीजी है। अरे मालिक यार, इतने से मेरा क्या होगा? चलो दूध तो पीने दो। अबे साले शेरू, ये दूध मेरा है, मैं पीऊंगा, समझा क्या? अच्छा तो फिर पी लो। अबे साले शेरू, ये क्या क्या तूने? अरे मालिक कुछ भी कहो, ये चिकन तो मेरे पेट में जाएगा। अबे शेरू रुक जा, मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं। साले शेरू देखा मैं तेरी क्या हालत करता हूँ। अबे यार ये तो बहुत हरामी निकला। हाँ, किसने कहा था शेरू बाबा से पंगा लेने को? और दोस्तों आप भी लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो।